नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ऑटो टेक जुगाड़ पर। तो दोस्तों, आज हमारे पास एक सीएनजी गाड़ी आई है BS6 1109, जिसके अंदर ये हो रहा है कि उसका जो लीवर है पूरा वाइब्रेशन कर रहा है और गाड़ी पिकअप नहीं ले रही है, मतलब गाड़ी बहुत ज़्यादा दब रही है। तो चलिए इसमें लैपटॉप कनेक्ट करते हैं और देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। लैपटॉप कनेक्ट होता है जब तक दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देवें और वीडियो को पूरा एंड तक देखना है आपको, ताकि आपको काफ़ी कुछ समझ में आए और आप भी कभी आपके पास ये प्रॉब्लम आए तो आप आसानी से इसका सोल्व आउट कर सको। ठीक है, तो ये आप लैपटॉप कनेक्ट करने के लिए क्या क्या सिलेक्ट करना होता है वो आप देख लीजिए। अपन ने ये इसका गलत सेलेक्ट कर लिया है, थोड़ा एससी भी कर दिया है, तो इसको वापस प्रीव्यू में जाकर इसको वापस सही करेंगे जब तक ये रीट्राई नहीं आ जाता। ठीक है, ये हो गया। अब इसको ओके करके वापस बैक करके सही सेलेक्ट करेंगे। अपने एससीवी व्हीकल चुन लिया था जबकि अपना ILCV है। ठीक है, ये ILCV करा है, वापस नीचे आके CNG करके ऑटोमेटिक ले लेगा नीचे वाला। उसके बाद में इंजन मैनेजमेंट सिस्टम पे क्लिक करके ये फाल कोड दिखा देगा जो भी अपना कंफर्म में आ रहा है। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये फाल कोड आ रहा है जो P2138, ये पेंडल पोजीशन सेंसर नो। ठीक है, और दूसरा है जो P0301 है, सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्ट बता रहा है। और चौथा जो है P0036 है, डैश ब्रांड में। ठीक है, रियर ऑक्सीजन सेंसर हीटर का आ रहा है। और चौथा जो फाल्ट कोड है इग्निशन कोयल का आ रहा है, P0351 इग्निशन कोयल 1 शॉर्ट सर्किट टू बैटरी आ रहा है। ठीक है, तो इसके ऊपर एक को अपन करके क्रिएटिव एक्शन पे चेक करेंगे सिलेंडर 1 मिसफायर को। तो आप देख सकते हो इसमें नंबर 1 ऑफ मिसफायर ओवरराइड इन द मिसफायर विंडो इन द ग्रेटर द थ्रेशोल्ड फॉर सिलेंडर 1। ठीक है, लोड लिमिट इसकी पूरा 100 बता रहा, मतलब गाड़ी बहुत ज़्यादा दबेगी। और नीचे स्क्रॉल करके आप ये इसमें ये स्टेप देख के भी इसमें आसानी से काम कर सकते हो कि स्पार्क प्लग का कोई कपलर लूज़ तो नहीं है, कोई वायरिंग कटी हुई फिटी हुई तो नहीं है, और इसका जो स्पार्क प्लग का गैप है वो कितना होना चाहिए वो भी इसमें आपको दिखाया गया है ना। ठीक है, और बाकी जो क्रैंक शाफ्ट कैम शाफ्ट का जो गैप होता है वो भी आपको इसमें बताया गया है कितना होना चाहिए। 1 mm होना चाहिए। ठीक है, मोर देन 1 mm। ठीक है, लेस देन 1.5 mm। और इसमें 24 वोल्ट करंट या 12 वोल्ट करंट आना चाहिए। अपनी 24 वोल्ट बैटरी है, गाड़ी है तो 24 वोल्ट आएगा, और 12 वोल्ट बैटरी है तो 12 वोल्ट करंट आएगा। ठीक है, उसके बाद में अपन वापस दूसरा फाल्ट कोड पे चलेंगे और देखेंगे कि उसमें क्या बता रहा है। ठीक है, एक्सीलेटर पेडल वाले में चलते हैं, पेडल पोजीशन में, तो उसमें भी यही बता रहा है। ठीक है, इसमें भी लोड लिमिट पूरा 100 है। इसमें भी आप नीचे स्क्रॉल करके आप चेक कर सकते हो, एक्सीलेटर पेडल पोजीशन का बता रहा है। ठीक है, यहाँ से आप कंटिन्यूटी वगैरह भी चेक कर सकते हो इसकी, और कपलर वगैरह वायर वगैरह डैमेज हो सकता है। 5 वोल्ट जो सप्लाई जाती है उसकी वो डैमेज हो सकता है। ठीक है, तो चलिए और तीसरा देखते हैं अपन, जो इग्निशन कोयल का है उसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर क्रिएटिव एक्शन पे जाके चेक करेंगे। ये वीडियो मैंने पहले बना दी दोस्तों, और मैं ये क्या बाद में रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है। बट आप देख सकते हो जो ये कपलर है, इग्निशन कोयल का ये पूरा डायग्राम है, आप ये देख सकते हो। इससे आप कंटिन्यूटी वगैरह चेक कर सकते हो, इसमें कितने एम्पेयर का फ्यूल लगता है, किस जगह लगता है, वो भी आपको इसमें बता देगा। और मैं आपको इसके संबंधित एक डायग्राम भी बना के आपको दे दूँगा। उसके बाद अपन इसके जो फाल्ट कोड है उसको क्लियर कर देंगे, और क्लियर करने के बाद उसको वापस स्टार्ट करके देखेंगे। तो स्टार्ट करने के बाद अपने पास जो फाल्ट कोड आ रहा है वो कुछ नहीं आ रहा है, तो अपन जो इग्निशन कोयल का आ रहा था उसके लिए अपन इसके वायरिंग वगैरह चेक करेंगे, और पहले वाला इग्निशन कोयल है उसको चेक करेंगे।
तो आप ये देख सकते हो जो इग्निशन कोयल है ये पूरा लूज़ पड़ा है, ठीक है। इसको खोलेंगे और खोलने से पहले अपन इसके जो दूसरे स्पार्क प्लग है उनको भी चेक कर लेंगे और उसके बाद में अपन इसकी वायरिंग को भी नज़र मारेंगे। क्या पता वायर शॉर्ट हो, 5 वोल्टेज सप्लाई वाला वायर शॉर्ट होता है ना सिग्नल वाला, तो भी एक्सीलरेटर पेडल के लिए कोड आने लग जाते हैं, ठीक है। तो अपन इसकी मोटा मोटी सी वायरिंग पे नज़र मारेंगे, जहाँ जहाँ ये रगड़ खाती है अपने को हर बार वहीं मिलता है, तो एक बार वहाँ से चेक कर लेंगे। तो वो आप देख सकते हो वहाँ पाइप के ऊपर थोड़ा लग रहा है, ऐसा कुछ रगड़ खा सकती हो। तो आप ये देख सकते हो इसमें जो यहाँ पे रगड़ है, तो आप अच्छी तरह देख सकते हो, मतलब यहाँ पे जो वायर शायद कटा हुआ है, तो इसको अपन चेक कर लेंगे। उससे पहले अपन इग्निशन कोयल को जो खोल के देख लेंगे कि इसमें स्पार्क प्लग का जो गैप है वो पूरा हुआ सही है या नहीं है। तो स्पार्क प्लग की ये कोयल शॉर्ट तो नहीं है, वो भी चेक कर लेंगे, ठीक है। तो इसको खोल के अपन देख लेते हैं एक बार, और इसको साफ सूफ करके अगर सही होगा तो वापस लगा देंगे। तो ये 5 की एलेंकी से इसका ऊपर का बोल्ट खुल के इसको बाहर निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हो ये थोड़ा सा हल्का फुल्का ऑयल इसके ऊपर लगा हुआ है, पर अंदर नहीं गया हुआ है, अंदर से बिल्कुल साफ़ है। तो स्पार्क प्लग शॉर्ट होने की कंडीशन तो बहुत कम है, फिर भी अपन एक बार इसको खोल के चेक कर लेंगे। खोल के चेक करने से ये फ़ायदा दोस्तों कि अपने जो कन्फ्यूज़न होता है वो दूर हो जाता है। तो इसके अंदर 16 की गोटी लगती है और जो 6 इंची होती है उससे रेजिड की सहायता से इसको खोल देंगे। तो आप ये देख सकते हो इसको निकालने के बाद हमें जो इसका जो गैप है वो सही नज़र आ रहा है। जो 0.5 mm का जो गैप होता है वो सही है, मतलब अपना स्पार्क प्लग बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है और इसके ऊपर जंग वगैरह भी नहीं है, तो ये ओके है। थोड़ा सा इग्निशन कोयल में जंग लग रहा है तो इसको अपन साफ़ कर लेंगे। उसके बाद अपन कोयल पे जो वोल्टेज चेक कर रहे हैं वो अपना 12 वोल्ट सप्लाई है जो प्रॉपर तरीके से सही बता रहा है। तो प्रॉपर तरीके से जो अपना जो करंट है वो सही बता रहा, तो हो सकता है इसका जो सिग्नल वाला वायर है वो कहीं पे टच हो, उसकी वजह से ये शॉर्ट हो रहा हो। तो आप देख सकते हो सफ़ेद पे रेड कलर का है, तो अपन ने जहाँ से वो वायरिंग खा रही थी रगड़, वो भी आप देख सकते हो इसके ऊपर भी सफ़ेद पे रेड कलर है, मतलब ये जो वायर है ये रगड़ खा रहा था, इसकी वजह से ये इग्निशन कोयल का ओपन सर्किट में आ रहा था, ठीक है। अपन इसको रिपेयर करेंगे, अच्छी तरीके से रिपेयर करके इसको वापस फिट कर देंगे और फिट करने के बाद इसका जो इग्निशन कोयल है उसको साफ़ कर लेंगे। दूसरा भी जो वायर है वो हल्का फुल्का लग रहा है, तो इसको भी अपन टेप टाप करके इसको सही कर देंगे। एक वो वन सिलेंडर का मिसफायर आ रहा था, उसका भी ये वायर है, तो इसको भी अपन साफ़ कर देंगे, ठीक है। ये अच्छी तरीके से टेप कर दिए, उसको वापस थोड़ा वायर छोटा पड़ा तो अपन ने दूसरा वायर का टुकड़ा जोड़ दिया है, इसको फिट कर देंगे। फिट करने से पहले अपन थोड़ा चेक कर लेंगे एक बार वायर को वापस। स्लीव विलीव चढ़ा के कंप्लीट कर दिया है, पर बाद में बांधेंगे। तो वोल्टेज सप्लाई अपनी ठीक ही आ रही थी, कोई दिक्कत नहीं है। अपन इग्निशन कोयल को थोड़ा साफ़ कर देंगे उससे पहले, लगाने से पहले। इसमें थोड़ा ये जंग स्प्रे अपने पास, तो इसको जंग स्प्रे से साफ़ कर देंगे। जंग स्प्रे लगा के एक थोड़ा 30 सेकंड तक रख के इसमें अच्छी तरीके से जो हवा का प्रेशर है वो मार लेंगे। तो अपन ने इसको थोड़ा सही जगह रख दिया है और इसमें हवा का जो प्रेशर है वो अच्छी तरीके से मार देंगे। हवा से प्रेशर मारने से दोस्तों ये फ़ायदा है कि जो इसमें हल्का फुल्का जो रह जाता है वो साफ़ हो जाता है। उसके बाद में अपन इसको वापस फिट कर देंगे, ठीक है। ये फिट कर दिया है अपन ने। फिट करने के बाद जो कपलर वगैरह है वो उसको अच्छी तरीके से बिठा देना अपने को। उसके बाद में वापस लैपटॉप लगाएंगे अपन। आप देख सकते हो ये गाड़ी स्टार्ट है और गाड़ी स्टार्ट है और फॉल्ट कोड भी कुछ नहीं आ रहा है। अपन रिफ्रेश भी करके देख रहे हैं
तो भी फाल्ट लैपटॉप कोड लगाने के उसमें बाद नहीं आप आ देख रहा। सकते हो इसमें ये कोई भी नो फॉल्ट कोड कंफर्म एक्टिव में DTC नहीं आ है, रहा है, ठीक कंफर्म है। DTC में तो नहीं आ गाड़ी रहा अपनी अब है। तो जो कंप्लीट है, प्रॉब्लम थी तो वो अपन इसकी एक इसका बार सॉल्व ड्राइव आउट भी ले हो गया लेंगे है। जिससे, तो भी कोई प्रॉब्लम होगी तो अपने को ठीक है, तो सामने आ दोस्तों आज जाएगी। की वीडियो आपको ठीक है कैसा दोस्तों, लगा तो हमें आज का ज़रूर वीडियो बताना, आपको और कैसा अभी तक लगा आपने मैं हमारे ज़रूर चैनल को बताना। सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर